हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका गीता की रसोई में। तो आज हाजिर हैं हम आपके लिए एक ख़ास रेसिपी लेके, जो आपको स्वस्थ करेगी, तंदुरुस्त करेगी। आजकल जैसा आप लोग को मालूम है, बुखार, ये बरसातों का सीज़न चल रहा है, सावन का महीना चल रहा है। तो बरसातों से अक्सर मच्छर बहुत होते हैं और उसके हिसाब से बहुत सारी बीमारियां फैलती हैं। वायरल बहुत तरह का फैला है, तो जो एक से दूसरे को इन्फेक्शन होता है और दूसरे से तीसरे को इन्फेक्शन होता है। तो इसमें दवाइयाँ बहुत सी खानी पड़ती हैं। तो उन दवाइयों को कम करने के लिए हम लाए हैं एक ख़ास चीज़, जो हमको दवाइयों का यूज़ कम करने जिससे हमको दवाइयों का यूज़ कम करना पड़ेगा और ये हमको बहुत ज़्यादा आराम भी देती हैं। अगर गला ख़राब है तो उससे हमको बहुत राहत मिलती है और बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है घर के बच्चे बड़ों सबके लिए। तो चलिए फिर देखते हैं क्या है ये। तो देखिए, उसके लिए लिया है हमने सामान। तो जैसा कि आप जान रहे होंगे कि ये हम बनाने वाले हैं स्पेशल चाय, जो हमारे गले में बहुत ही आराम देती है, हमको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देती है। जिसके लिए हमने लिया है चाय है। तो सबसे पहले लेंगे हम चाय पत्ती, अपने टेस्ट के हिसाब से चीनी। आप कम लेते हैं तो कम लीजिए, ज़्यादा लेते हैं तो ज़्यादा लीजिए। साथ में ली है हमने मोटी इलायची, जिसको काली इलायची बोलते हैं। देखिए, मैंने आधी तोड़ के ली है। और ली है हमने 1/4 जितनी काली मिर्च, एक चुटकी जितनी ली है मैंने अजवाइन, 4 से 5 लिए हैं मैंने तुलसी के पत्ते, और थोड़ा सा लिया है अदरक का टुकड़ा जिसको मैंने कूट लिया है, और लिया है एक छोटा सा तेज पत्ता। तो गैस पे मैंने पानी चढ़ा दिया है। अभी ये सब सामान को मैं एक साथ पानी में उबलने के लिए रख दूंगी। आप चाहें तो इसको बिना दूध के काढ़े की तरह से भी पी सकते हैं, और चाहें तो दूध डाल के थोड़ी चाय के तरह से पी सकते हैं। ये काढ़े की तरह भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा देती है। और अगर आपको रात को अचानक कभी बहुत ज़्यादा खांसी, बहुत ज़्यादा एकदम से छिड़ गई है, बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है, उस समय भी अगर आप ये चाय रात को सोते समय पी के सोएंगे तो आपको रात भर आराम से चैन की नींद आएगी, बिल्कुल भी खांसी नहीं आएगी। चलिए इसको अच्छे से उबलने देते हैं हम। याद रखिएगा कि इलायची जो डालनी है, हमने छोटी इलायची नहीं डालनी है, बड़ी इलायची डालनी है, काली वाली, मोटी वाली, जो हमारे कफ को ख़त्म करती है। कफ उससे सूख जाता है, हमारा अंदर ही अंदर सड़ जाता है, और ये खांसी में बहुत आराम देती है। और तुलसी जो है, तुलसी भी कफनाशक होती है, और काली मिर्च भी हमारे गले में बहुत आराम देती है। सभी चीज़ों को मिला के आप अच्छे से चाय बना के पियेंगे, काढ़ा बना के पियेंगे, तो ये बहुत ज़्यादा आरामदायक होती है। आप कभी भी घर में कोई बच्चे, बूढ़े, बुज़ुर्ग बीमार हों, आप खुद बीमार हों, तो आप ये तुरंत बना के पियेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा आराम लगेगा। अच्छे से इसको उबाल लेंगे, थोड़ा स्लो कर देते हैं ताकि अच्छे से उबल जाए। उसके बाद हम डालेंगे इसमें दूध, और लास्ट में एक ट्रिक और बताऊंगी इसमें, जो मैं भी ज़रूर हमेशा डाल के पीती हूँ। कभी अचानक से सुबह सुबह में भी बच्चों को अगर खांसी बार बार आ रही हो, तो आप वो डाल के देंगे तो भी उनको बहुत जल्दी आराम लगता है। तो चलिए, उबल गया है हमारा। अभी हम डालते हैं इसमें दूध और इसको उबाल लेते हैं। तो देखिए, चाय हमारी अच्छे से उबल रही है। इसको बहुत अच्छे से उबालना है ताकि सभी चीज़ों का जो सत है, जो असर है, पूरा हमारी चाय में अच्छे से घुल मिल जाए। अदरक का, अजवाइन का, तुलसी का, काली मिर्ची का, मोटी इलायची का, तेज पत्ते का, सबका असर अच्छे से आ जाना चाहिए, और ये चाय बन जाएगी हमारी बहुत ही बढ़िया सी दवाई, जो हमको सर्दी, खांसी, बुखार में बहुत ज़्यादा आराम दिलाने वाली है। आप डॉक्टर की दवा लेंगे वो तो लेंगे ही लेंगे, पर उसके साथ साथ अगर आप ये चाय ज़रूर पियेंगे तो आपको बहुत जल्दी आराम आने वाला है, और बहुत जल्दी आप बिल्कुल ठीक ठाक हो जाएंगे, जिससे आपके
गले में जो खराश हो जाती है, बार बार खांसी करके गले में जलन होती है, दर्द होता है, छिल जाता है, ये उसमें ये बहुत ज़्यादा राहत देता है और हमारा बुखार भी जल्दी से जल्दी ठीक हो जाता है। तो चलिए, चाय हमारी अच्छे से उबल गई है, अब इसको छान लेते हैं और फिर बताते हैं कि और हमको क्या डालना है। तो देखिए, चाय को मैंने अच्छे से छान लिया है। अब हम डालेंगे इसमें 1 चुटकी जितना नमक, जो हमारे गले में बहुत आराम दिलाता है और हमारे कफ को जल्दी से जल्दी बाहर निकाल देता है। अगर गले में सूखी खांसी आ रही है, कफ बिल्कुल जम गया है, तो उसमें ये बहुत ज़्यादा राहत देता है और हमारा कफ जल्दी से जल्दी बाहर निकल आता है। आप चाहें तो गर्म पानी में नमक डाल के भी पी सकते हैं, चाहें तो नमक डाल के गुनगुने पानी से गरारे कर सकते हैं, पर मेरे को गरारे करने नहीं आते हैं, मुझे बिल्कुल सूट नहीं करता है। सूट क्या, मैं कर नहीं पाती हूँ। तो ये चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है और मैं अपने घर में सबको हमेशा बना के देती हूँ। तो इस तरीके से अगर आपको भी कोई प्रॉब्लम है, सर्दी है, खांसी है, बुखार है, तो आप भी इस तरीके से बना के देखेंगे और नमक डाल के पिएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। तो चलिए, आपको अगर अच्छा लगा हो मेरा सुझाव तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा और एक बार बना के इस्तेमाल करके देखिएगा, जो आपको बहुत ही आराम देने वाला है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो, कुछ फ़ायदे वाली लगी हो, तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और शेयर करिएगा उन लोगों को जो ताकि दूसरे लोग भी जान पाएँ और अपनी तबीयत में आराम पा सकें। तो चलिए, मिलेंगे फिर अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए करते हैं बाय बाय। और चैनल में अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएंगे और भी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए, कुछ फ़ायदेमंद और कुछ टेस्ट वाली। तो चलिए, मिलेंगे फिर अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए करते हैं बाय बाय।